अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज थोड़े वास्ते 17 पट्ठा की माशाअल्लाह लाड़ लिया दी। वीडियो नूं जरा एंड तक वेखना है कि तुहानूं अच्छी तरह मालूमात होवे। आज सारियां ही वड्डियां पट्ठा पाइयां 10 महीना दियां, 14 महीना दियां, 15 महीना दियां। सिर्फ 3 पट्ठा जड़ियां पाइयां वो पाइयां 7 महीना दियां कन्फर्म। यह नहीं आखना कि 7 महीने 14-15 महीने नहीं भाई, जितनी उम्र की चीज़ सी उतनी उम्र की तुहानूं दसनी। तो माशाअल्लाह पहले नंबर जोड़ा वेखना बड़ा ही क्वालिटी वाला माशाअल्लाह जोड़ा ही ने। तो 14-14 महीने उम्र ते हाइट कद माशाअल्लाह चेक कर सकते हैं, चंगे हाइट कद ते हर वीडियो भी इंशाअल्लाह विखाना तो चारा वगैरह खवा के माशाअल्लाह सेहतमंद और एक्टिव इन पे। तो जगह की थोड़ी किल्लत है, इस गलू पैर वेखो तो बन्ने उन पे। तो माशाअल्लाह सेहतमंद और एक्टिव माशाअल्लाह पट्टा से जेड़ा भी इंशाअल्लाह फौजी गोट फार्म तो रेट लीसो। रेट कर रहे 15,000 रुपया फी पुट्टा। अगर मार्केट लेके जाओ तो ये नाल दा जोड़ा 60,000 55,000 रुपया मांग लेंगे। लेकिन कोई अलग शौक रखना चाहे तो जोड़े का रेट ने 40,000 सिर्फ, कोई नजायज रेट नहीं लावना। तो अगर तुम लाट ही लीसो तो लाट सिर्फ तुम दे रहे 15,000 रुपया, फिर भी इंशाल्लाह जायज मुनासिब कालिस है। तो तुहानूं क्लोज कर विखा रहे कि लंबे कन्ना दे विच चमकदार पशम तो बढ़िया माशाअल्लाह क्वालिटी वाली पट्टन। तो वाइट अख दे माशाअल्लाह तो सेहतमंद डबल हड्डी दे सारी पट्टन पईयां। तो माशाअल्लाह बहुत A+ क्वालिटी। लो जनाब तुहानूं टोर फेर के विखा रहे हैं कि माशाअल्लाह सेहतमंद और एक्टिव माशाअल्लाह पट्टा हुसन, कोई लंगड़ी लुल नहीं होनी माशाअल्लाह सेहतमंद। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाअल्लाह आज थोड़े मक्खी चीनी माशाअल्लाह पट्ठा ली बढ़िया क्वालिटी वाली माशाअल्लाह चमक ही वेख रहे चंगे चमकदार पशमे चिन। तो माशाअल्लाह बढ़िया ही क्वालिटी वाली माशाअल्लाह पट्ठा। तो माशाअल्लाह चंगे हाइट कद चिन माशाअल्लाह तो A+ क्वालिटी दियां जितनी तुहानूं चीज़ें विखा रहे हैं माशाअल्लाह सेहतमंद और एक्टिव होंदियां पईयां अपने कोल। तो जिस भाई नूं चाहिए होण जैस मुनासिब राइट ते मिल जासी। रेट इन्हां दा कर रहे हैं जी 15,000 रुपया, लेकिन तुहानूं फिर भी जायज़ मुनासिब राइट हो जासी। तो अगर कोई अलहदा जोड़ा लवना चाहे तो अलहदा जोड़े का रेट ज़्यादा होंदा ने। कोई अलहदा लवे तो 40,000 रुपया रेट ने। लेकिन अगर 10 पट्ठा की कोई लाड़ ली सी तो फिर यदा रेट हो सी 15,000 रुपया, फिर भी इंशाल्लाह जायज़ मुनासिब भी हो जासी। तो लो जनाब तुहानूं क्लोज कर दिखाइना कि माशाअल्लाह बिल्कुल तोते फेस तो बढ़िया माशाअल्लाह क्वालिटी वाली पट्ठन जितनी तुहानूं माशाअल्लाह दिखा रहा है सेहतमंद और माशाअल्लाह एक्टिव पट्ठो सन डबल हड्डी दे विच। ते चारा वगैरह खवा के विखाने मकसद होंदा कि तुहानूं पता लगे कि सेहतमंद जानवर है पिया। तो माशाअल्लाह हुण तुहानूं टोर के विखाइने कि सेहतमंद और एक्टिव इन पईयां। यह तुहानूं खुद ही नज़र आ गई है। तो माशाअल्लाह हुण चेक करवा रहे हैं तुहानूं टोर के भी। तो वीडियो नूं जरा एंड तक वेखना कि तुहानूं अच्छी तरह होर भी मजीद मालूमात होवे जेडे बाकी दे जेडे जानवर भी इन्हूं आंदे भी। लो जनाब चेक कर सकते हैं माशाअल्लाह सेहतमंद और एक्टिव माशाअल्लाह छलांगा मार दी पट्ठा। लो जनाब माशाअल्लाह चेक करो सेहतमंद और माशाअल्लाह एक्टिव पट्ठा ने। उम्र जी इन्हां दी है 10-10 महीने, कोई गलत बयानी नहीं करनी। 10 तो 11 महीने उसी इन्हां दी उम्र। तो हाइट का तुहानूं खुद ही नजर आ रहे चंगे हाइट कद च माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाअल्लाह चेक कर सकते तीसरे नंबर वाला जोड़ा माशाअल्लाह बड़ी क्वालिटी वाला जोड़ा। यही पट वेख रहे हैं 9 तो 10 महीने उम्र है। इस पट की 12 तो 13 महीने माशाअल्लाह उम्र है। हाइट कद माशाअल्लाह चेक करो चंगे हाइट कद च। माशाअल्लाह खूबसूरती भी चेक करो चंगिया माशाअल्लाह खूबसूरत पट्टा चमकदार पशम ते दोम वेखो बिल्कुल सीधियां माशाअल्लाह दुम्बां पईयां ते बहुत क्वालिटी वाली। तो दोवें ही वाइट अख दे विच ते कन्नां दी लैंथ भी वेख रहे चंगे लंबे कन्न माशाअल्लाह। ते पिछले मुड़वे सिंह ते चंगी वेल माशाअल्लाह पट्ठा ही ने पे जेडे भाई नूं चाहिए होण इंशाअल्लाह जायज़ मुनासिब रेट। अगर कोई जोड़ा लैंदा लवे 35,000 रुपया, लेकिन लाड़ दे तुहानूं जाओ 15,000 फिर भी इंशाअल्लाह जायज़ मुनासिब होसी। ऐ नहीं कि तुहानूं 15,000 रुपये रेट लै तो फिर भी जड़ना ये फिक्स रेट होना है। इंशाअल्लाह जो भाई कॉल करसी दी कॉल की कदर करसा है तो होर भी मजीद जायज़ मुनासिब रेट कर लीसा है। तो लो जनाब हुण तुहानूं टोर के विखाने चारा वगैरह खवा के विखा दिता है। तो हुण जनाब तुहानूं टोर के विखाने हैं। तो वीडियो नूं जरा एंड तक वेखना तुहानूं अच्छी तरह मालूमात होवे। लो जनाब माशाअल्लाह चेक करो क्वालिटी वाला माशाअल्लाह जोड़ा इन्हें पे जेड़े तुहानूं। लो जनाब माशाअल्लाह खूबसूरती वेखो माशाअल्लाह बढ़िया क्वालिटी छलांगा मार दी माशाअल्लाह पट्ठे ने। तो खूबसूरत माशाअल्लाह नकौड़े फेस च। तो लो जनाब चेक कर सकते हैं चौथे नंबर पर माशाअल्लाह जोड़ा आ गया चंगे फेस नकौड़े च। तो माशाअल्लाह बढ़िया क्वालिटी वाली पट्ठा। उम्र जी इन्हां दी 7 तो 8 महीने, कोई गलत बयानी नहीं करनी। 7 महीने कन्फर्म ही ने, 8 महीने नहीं 7 महीने माशाअल्लाह उम्र ही ने पई, कोई 12-13 महीने नहीं। अगर कोई अलहदा जोड़ा लवे एदा रेट तुहानूं फाइनल 15,000 रुपये कर दिसा है, लेकिन तुहानूं लाड़ जी 15,000 मिल सन, ठीक है ना। तो लेकिन लाड़ तो अलावा जो ली सी जो फिर भी बिरामा वास्ते तावई ने पिया 14,000 रुपये दे दी है। ठीक हो गया जनाब। माशाअल्लाह पट्ठा ही चेक कर रहे हैं क्वालिटी वाली माशाअल्लाह पट्ठा ने चारा वगैरह खवा के विखा रहे हैं। तो लो जनाब तुहानूं टोर के विखाने कि माशाअल्लाह सेहतमंद हो सन, कोई लंगड़ी लुली नहीं होनी।
जनाब माशाल्लाह चेक कर रहे हैं सेहतमंद और एक्टिव माशाल्लाह पट्ठों से जनाब माशाल्लाह चेक कर सकते हैं सेहतमंद माशाल्लाह डबल हड्डी दे विच ते खूबसूरत माशाल्लाह पट्ठे पे छलांगा मार दी माशाल्लाह ते खूबसूरती माशाल्लाह चेक करो। लो जनाब जोड़ा आ गया जनाब 5वें नंबर ते माशाल्लाह बड़े ही क्वालिटी वाला जोड़ा ही ने ते उम्र जी नहीं दस रहे उम्र कन्फर्म 15 महीने कोई गलत बयानी नहीं करनी ते जी पट वेख रहे हैं ऐसा तो ये जरा तेज ज्यादा दे गलो इसे गलो पैर वगैरह बनने पे तो माशाल्लाह सेहतमंद और एक्टिव पट्ठे पे तो छोड़ के भी खिसा है टुरा फिरा के भी खिसा है कि माशाल्लाह सेहतमंद और एक्टिव माशाल्लाह पट्ठे पे और माशाल्लाह नागरा बीतल माशाल्लाह पट्ठे पे चेक कर सकते हैं। देखो ना कितनी तेज जा रही गोली लिकार माशाल्लाह सोहनिया माशाल्लाह वड्डियां जड़ियां पट्ठा माशाल्लाह खूबसूरती वेखो माशाल्लाह छलांगा मार दी माशाल्लाह पट्ठा सेहतमंद दो में ही पैड़ा ही नहीं पई तो माशाल्लाह प्योर नागरा बीतल माशाल्लाह। लो जनाब है माशाल्लाह जोड़ा आ गया 7वें नंबर ते माशाल्लाह बड़ा ही क्वालिटी वाला माशाल्लाह जोड़ा ही नहीं पिया तो जी तेन विखा रहे हैं 2 दंद हो चुकी है यदी उम्र जी कन्फर्म 15 महीने तो जी नाल वेख रहे 13 महीने की कन्फर्म उम्र है पई तो माशाल्लाह खूबसूरती भी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह बड़ियां सोहनियां माशाल्लाह पट्टे पियाँ जितने तुम विखा रहे माशाल्लाह एक्टिव और सेहतमंद छलांगा मार दियां डबल हड्डी दे विच जिंदा का वजन 35 किलो माशाल्लाह जिंदा का वजन भी है तो माशाल्लाह खूबसूरती माशाल्लाह चेक कर सकते चंगे माशाल्लाह खूबसूरत पट्ठे पियाँ लो जनाब चेक कर रहे हैं सेहतमंद माशाल्लाह एक्टिव तो दोम वेखो बिल्कुल सीधी तो माशाल्लाह A+ क्वालिटी ने छलांगा मार दियां चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। तो लो जनाब है मक्खी चीनी माशाल्लाह पट्ठ आ गई बड़ी ही क्वालिटी वाली उम्र सिर्फ 6 महीने कोई गलत बयान नहीं करनी कोई 7-8 महीने 10 महीने नहीं 6 महीने कन्फर्म उम्र है पई तो माशाल्लाह क्वालिटी वाली पट्ठ ने प्योर मक्खी चीनी ते प्योर मदरसे कलर पिछले बैठ में सिंग चप्पे ते लंबे कान माशाल्लाह तो बड़ी सोहनी। तो लो जनाब हम तो नागरी पाठी माशाल्लाह 6वें नंबर का जोड़ा आ गया माशाल्लाह नागरा बीतल बहुत माशाल्लाह क्वालिटी वाली पट्ठे पे माशाल्लाह तोते फेस ते गदरी अख ने भी नाल तुहानूं दस दी क्यों कोई गलत बयानी नहीं करनी तो माशाल्लाह क्वालिटी वाली पट्ठे ने चमकदार पशम ते खूबसूरती माशाल्लाह चेक करो कन्ना की लेंथ भी चेक कर रहे हैं कम अज कम 16 इंच माशाल्लाह कन लंबे तो चंगियां वेलों माशाल्लाह इन पे पट्ठा तो हाइट कद वालियां पियाँ चमकदार पशम तो बड़िया माशाल्लाह बगल नकौड़े माशाल्लाह इन पियाँ तो चारा वगैरह खवा के खाने मकसद यह होंगे कि तुहानूं अच्छी तरह मालूमात भी होवे तो माशाल्लाह सेहतमंद जानवर हैं तो हुण जनाब तुहानूं इहनूं टोर के विखाइने तुहानूं पता लगे भी कोई लंगड़ी लुली नहीं है माशाल्लाह सेहतमंद माशाल्लाह पट्ठे पे जितनी तुहानूं विखा रहे हैं तो लो जनाब हुण तुहानूं टोर के विखाइने लो जनाब माशाल्लाह चेक कर सकते हैं सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव डबल हड्डी दे जितनी तुहानूं पट्ठा विखा रहे हैं माशाल्लाह चमकदार पशम तो खूबसूरती माशाल्लाह चेक करो बड़िया माशाल्लाह खूबसूरत जड़ियां पट्ठे माशाल्लाह जी तुहानूं विखा रहे हैं माशाल्लाह। लो जनाब नागरे माशाल्लाह पट्ठ आ गई ने बेहतरीन क्वालिटी वाली माशाल्लाह पट्ठ ने पई तो माशाल्लाह A+ क्वालिटी की तेज इतनी तुसीं खुद ही चेक कर रहे हैं पैर दे बनने पे पैर बनने पे तो माशाल्लाह उम्र दी जी कन्फर्म ने 9 तो 10 महीने माशाल्लाह उम्र है पई तो चंगे हाइट कद तो बहुत माशाल्लाह क्वालिटी वाली पट्ठ ने चमकदार पशम भी तुसीं चेक कर सकते चमकदार पशम तो वाइट अख दे तो हुण जनाब तुहानूं दोवां जी मक्खी चीनी और तुहानूं टोर के विखाइने कि माशाल्लाह सेहतमंद कोई लंगड़ी लुड़ी ना सी सेहतमंद एक्टिव माशाल्लाह पट्ठों से। लो जनाब माशाल्लाह चेक करो चीज़ माशाल्लाह बड़ी A+ क्वालिटी की चीज़ ने पई चमकदार पशम तो डबल हड्डी दे विच माशाल्लाह तो चमक ही तुसीं चेक कर सकते चंगी माशाल्लाह चमक दे विच तो लो जनाब है भी माशाल्लाह चेक कर सकते खूबसूरत माशाल्लाह पट्ठा जितनी तुहानूं विखा रहे माशाल्लाह क्वालिटी वाली पट्ठों से। तो फेस नकौड़ा चेक कर रहे जिवें बकरे का माशाल्लाह फेस नकौड़ा होंदा है इस तरह माशाल्लाह जनाब है माशाल्लाह आखिरी नंबर पर आ गई माशाल्लाह बड़ी ही क्वालिटी वाली पट्ठ तो चंगे हाइट कद माशाल्लाह तो 2 दंद हो चुकी है माशाल्लाह तो बिग पट्ठ है बिग जिन्होंने बिग पट्ठ आते चंगी झालर नकौड़े ते वाइट अख दे कन्ना की लेंथ वेख रहे चंगे लंबे कन तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाली पट्ठ ने अगर कोई अल्लाह लवे तो रेट कर रहे हैं 30,000 लेकिन लाट है तो 15.5 पूरे 15 15.5 आ गई 15,000 रुपये दिशा इंशाल्लाह फिर भी जायज़ मुनासिब कर लिसा है तो माशाल्लाह पट्ठा चेक कर रहे हैं माशाल्लाह डबल हड्डी दे तो खूबसूरत तो छाती मेरा किन्नी भारी माशाल्लाह छाती की तो बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी वाली माशाल्लाह पार्टी ने जेड़ा भाई इंशाल्लाह चाहिए वह जायज़ मुनासिब राइट तो मिल जासी तो जेड़ा भाई इंशाल्लाह पहले कॉल कर सी कॉल की कदर कर सा तो लो जनाब हम तुहानूं चारा खवा के विखा दिता है तो हुण तुहानूं टोर के विखाइने माशाल्लाह। लो जनाब माशाल्लाह चेक कर रहे हैं सेहतमंद और एक्टिव माशाल्लाह जल्दी ढक